तो दोस्तों आइए देखते हैं एक कामयाब डेयरी फार्म का वीडियो। ये वीडियो बनाया गया है साईं डेयरी, जो कि गुजरात के नवसारी जिले के चिखली में पड़ती है। यहाँ पर हमने कवर किया है एक ऐसी डेयरी को जो कि अपने दूध का सही भाव प्रोडक्ट बना करके लेते हैं। इस डेयरी के ओनर का नाम है दक्षेश अहीर जी, और ये काफी बढ़िया तरीके से एक डेयरी फार्म को चला रहे हैं। दर्शक कई बार पूछते हैं कि दूध का भाव नहीं मिल रहा है, और सबसे बड़ी जो पशुपालन की डेयरी फार्मिंग की समस्या भी यही है। तो हमने इस डेयरी फार्म का पूरा कवरेज किया है। यहाँ पर इनका एक जो मिठाई की दुकान है, साथ ही में एक होटल को भी ये चलाते हैं। ये अपने जो पशुओं के दूध से श्रीखंड, लस्सी, छाछ और इस तरीके के अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाते हैं। उसमें मिठाइयाँ भी शामिल हैं, जैसे कि पेड़े, बर्फ़ी और अलग मिठाइयाँ भी। तो इस डेयरी फार्म की आप थोड़ा बहुत मशीनरी का भी अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, किस तरीके से ये टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल करते हैं, और जिससे कि एक तो सफाई मेंटेन होती है और लेबर का जो है कॉस्टिंग भी बचती है। हमने इनसे डिटेल बातचीत भी की है, जिसे कि आप इस वीडियो में देख पाएंगे। जो दर्शक चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और पास लगा घंटी का बटन ज़रूर दबाएं, तभी जो नई वीडियोज़ है उनकी जानकारी आप तक पहुंचेगी सबसे पहले। अगर आपके पास कोई सुझाव, क्वेश्चन या क्वेरी है तो उसे कमेंट्स के माध्यम से शेयर करना ना भूलें। हम अपने डेयरी टॉक्स की वीडियोज़ में उनका भी जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। हाँ, तो भाई साहब, ये आपके जो साईं डेयरी के प्रोडक्ट हैं, इनके बारे में ज़रा डिटेल में बताओ। ये एक नंबर पे क्या चीज़ दिख रही है जी? मलाई बर्फ़ी है। मलाई बर्फ़ी, हाँ। ये क्या रेट होती है? 400 रुपया। 400 रुपये किलो। तो ये अपनी डेयरी के प्रोडक्ट दूध से ही बनता है सारा प्रोडक्ट? अपना गमेला के दूध से बनता है। अच्छा, अपने यहाँ जो प्रोडक्शन है उसी से बनता है। हाँ। और ये जो सेकंड नंबर पे क्या है जी? ये स्ट्रॉबेरी बर्फ़ी। स्ट्रॉबेरी बर्फ़ी, ये क्या रेट होती है? वो सेम भाव है। ये भी 400 रुपये है। 400। और ये थर्ड पे चॉकलेट बर्फ़ी। चॉकलेट बर्फ़ी, ये भी प्राइस वही 400 रुपये है? वही 400। अच्छा। तो ये जो आगे क्या है? ये तिरंगा बर्फ़ी है। अच्छा, ये तिरंगा बर्फ़ी बोलते हैं। हाँ। ये भी रेट 400 ही होता है? 400। ओके। और ये जो चौथे नंबर पे है? ये कोको बर्फ़ी है। कोको बर्फ़ी। हाँ। अच्छा, इसका भी रेट बराबर है? बराबर 400 रुपये। और ये क्या चीज़ है? ये मावा केक है। मावा केक। हाँ। अच्छा, इसका भी रेट यही है? नहीं, उसका 440। ये 440 रुपये किलो का है। हाँ। ओके। तो ये सारे अपने यहाँ के प्योर दूध से बने हुए प्रोडक्ट हैं। तो ये क्या है? ये नीचे वो मगज है। बेसन बर्फ़ी। केसर बर्फ़ी। हाँ। ये क्या रेट होती है? वो 320 का किलो। 320 रुपये किलो। हाँ। और ये क्या है आगे जी? ये मावा केक ही है। ये भी मावा केक। हाँ। ओके। इसका कितना रेट है? वो 440 किलो। 440 रुपये किलो। और ये आगे जो ये काजू बर्फ़ी है, हाँ, काजू बर्फ़ी है। इसका क्या रेट होता है? 800 रुपये किलो। ये 800 रुपये किलो। हाँ। अच्छा। और ये जो पेड़ा दिख रहा है, ये क्या है? ये येलो पेंडा है। अच्छा, 380 का किलो। ये 380 रुपये किलो की है। और ये वाला? ये पेंडा है, मलाई पेंडा। मलाई पेड़ा, ये क्या रेट होता है? 440। 440। और ये एक और दिख रहा है जी, ये कटोरी पेंडा है। अच्छा, वो भी 440। 440। और ये नीचे क्या चीज़ है? ये बर्फ़ी है। ये भी बर्फ़ी है? अच्छा, ये कैसे होती है भाई? वो मावा बर्फ़ी है। अच्छा। 400 का किलो। ये भी 400। और ये मैंगो बर्फ़ी है। मैंगो बर्फ़ी, वो 400। 400। ये पिस्ता बर्फ़ी। ये पिस्ता बर्फ़ी। तो ये नियर अबाउट सारे ये 400 के आसपास के हैं। ये अपने जो है डेयरी के प्योर दूध से बना हुआ माल है ये सारा। तो ये जो शादी ब्याह में इकट्ठा माल जाता है तो उसमें कोई डिस्काउंट होता है? कैसे होता है? डिस्काउंट होता है। उसमें डिस्काउंट हो जाता है, सिर्फ शादी ब्याह में इकट्ठा माल जाता है। तो आपके यहाँ से ऑर्डर पे माल मिल जाएगा पूरे ऑल ओवर गुजरात के अंदर?
आपका नाम क्या है जी? विपुल भाई। विपुल भाई। हाँ, ये रहने वाले कहाँ के होते हैं? इधर चिकली के ये रहने वाले। हाँ, नवसारी। नवसारी में। हाँ। अच्छा, ठीक है। और ये जो प्रोडक्ट इसके अंदर, ये श्रीखंड के अंदर ये कौन कौन से फ्लेवर हैं जी? ये इलायची वाला है। ये इलायची। हाँ, वो साइज स्पेशल है। अच्छा, ये 8-9 फ्लेवर तो इसके अंदर दिख रहे हैं ये श्रीखंड के अंदर। हाँ, तो ये रेट इनका सबका बराबर होता है? अलग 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 भाव है। अलग अलग रेट होता है इनका। 56 भोग है। अच्छा, ये 56 भोग। हाँ, ये कितने में क्या रेट होती है? 280 का किलो है। 280 का किलो होता है ये। और ये वाला? ये राजभोग है। ये राजभोग है। ये कितने का रेट होता है इसका? 260 का। 260 रुपये। और ये मैंगो फ्लेवर है। मैंगो फ्लेवर। हाँ, ये क्या रेट होता है? 220। 220। और ये इलायची इलायची, ये क्या रेट होता है? 200 रुपये की। 200 रुपये। और ये वाला पाइनएप्पल पाइनएप्पल, ये क्या रेट होता है? 220। 220। और ये वाला जी? साइज स्पेशल है। 240। ये 240। ठीक। ये सारे जो हैं अपने यहाँ के प्योर दूध के बने हुए प्रोडक्ट हैं। दूध की प्रोडक्शन सारी अपनी है, जो कि अभी आपको दिखा देते हैं, है ना? ये जो पनीर का क्या रेट होता है जी? तो 340 का किलो। 340 रुपये किलो। और ये क्या है जी? ये लस्सी है। लस्सी। ये कितने का गिलास होता है? 20 रुपये का गिलास है जी? 20 रुपया। 20 रुपये का। और ये वाला? ये बासुदी है। अच्छा, ये क्या रेट होता है? 340 का किलो। 340 रुपये किलो होता है। हाँ, ओके। क्या ये साईं डेयरी चिकली है साईं डेयरी चिकली गुजरात में। यहाँ पे मिलते हैं प्योर दूध के प्रोडक्ट, जो कि एक कामयाब डेयरी की पहचान है। तो ये शॉप कितने साल से है जी आपकी? 20 साल से। 20 साल से। अब आप ये देख पा रहे हैं कि खोआ बनाने की मशीन के अंदर दूध डाला जा रहा है और इसमें 45 मिनट के अंदर खोआ बन के तैयार हो जाता है। अब आप ये देखेंगे कि इसमें थोड़ी देर में दूध गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि एक बार पहले दूध के अंदर ये उफान आ चुके हैं और उफान आने के बाद में थोड़ी देर के अंदर दूध गाढ़ा हो जाता है। अब देखिए ये दूध गाढ़ा हो चुका है। अब थोड़ी देर में इसको जो है मावा बनने वाला है।
अब ये इसका मावा बन के तैयार हो चुका है और इसको ट्रे के अंदर डाला जाएगा। ये देखिए कितनी तेजी से ट्रे के अंदर डाला जा रहा है। इस तरीके की फ्रेश खाने की पौष्टिक चीजें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं।